हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल राठौर विलेज ब्लॉग। तो फ्रेंड्स, आज हम आए हैं राणासर पॉन्ड और ये देख सकते हो काफ़ी बकरियां और भेड़ियां जो कि राणासर पॉन्ड पे बैठी हुई है, खाना खा के आई है वापस। और राणासर पॉन्ड में अभी थोड़ा बहुत पानी भी है। आज कल बरसात की मौसम तो नहीं है, लेकिन पानी फिर भी थोड़ा बहुत है पीने के लिए। ये साफ पानी है। यहाँ के विलेजर्स जो गांव वाले हैं ये बिल्कुल इसे इस्तेमाल करते हैं खाने पकाने के लिए। और ये बकरियां हैं जो कि खाना खा के और पानी पी के ये बैठी हुई हैं। भेड़ियां भी इन्हें साथ है और इस बकरियों में मेल गोट्स भी है जो कि स्ट्रांग है। और ये पानी पी के आप देख सकते हो ये वापस जंगल जा रही है खाना खाने के लिए। और फ्रेंड्स, अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करना, क्योंकि हम दूर दूर से आते हैं आपके लिए ऐसे ही बकरियां और भेड़ियां आपको वीडियो में दिखाते हैं, वीडियो बनाते हैं, तो हम भी मेहनत करते हैं। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। तो ये बकरियां अभी जा रही हैं जंगल वापस खाना खाने के लिए। और जुड़े रहिएगा वीडियो की एंड तक। और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब लाजमी करिएगा। थैंक यू वेरी मच। कट्टे वाले